व्हाट्सअप गाइस, आप लोगों को स्वागत है मेरे चैनल आनंद आय में। आज की वीडियो में इंस्टाग्राम रील वायरल वीडियो एडिटिंग के बारे में, जो अभी आप लोगों ने देखा मेरे होम स्क्रीन पर, उसी वीडियो के बारे में। अगर खुद की वीडियो इस तरीके के बनाते हैं और इंस्टाग्राम रील पर अपलोड करते हैं तो आपको अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिलने वाला है, यानी कि अच्छा खासा व्यू आने वाला है आपके वीडियो पर। तो चलिए, अभी मेरे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा दोस्तों। तो चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना नोक झोंक के। तो सबसे पहले आपको VN एप्लीकेशन ओपन करना होगा। तो मैं अपना VN एप्लीकेशन ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ से प्लस का आइकन पा जाइएगा। प्लस का आइकन पर आने के बाद यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट पर, और न्यू प्रोजेक्ट पर जाने के बाद यहाँ से फोटो पर क्लिक कर लीजिएगा और अपना फोटो लीजिएगा। 10 मैं फोटो लूँगा, 10 फोटो लूँगा मैं। तो मैं अपना 10 फोटो ले रहा हूँ। मैंने यहाँ से अपना 10 फोटो ले लिया और 10 फोटो लेने के बाद यहाँ से म्यूजिक के प्लस के आइकन पर जाना होगा आपको। म्यूजिक के प्लस आइकन पर चले जाइएगा और जाने इफेक्ट पर जाइएगा। इफेक्ट पर जाने के बाद यहाँ से प्लस के आइकन पर चले जाना है आपको। जाने के बाद यहाँ लिखा है एक्सट्रैक्ट फ्रॉम वीडियो, इसमें क्लिक करना है। जो आपका म्यूजिक वाला वीडियो वो ले लीजिएगा। तो मैं ऑलरेडी वो ले चुका हूँ, तो मैं अपना बैक जाऊँगा और लेने के बाद यहाँ से आपको चूज कर देना है। यहाँ से फोटो को आप काटना होगा, तो मैं जूम करके काटूंगा कितना कितना वो मैं आपको बता दूंगा। तो इतना आप लोग जूम कर लीजिएगा। जूम करने के बाद तो मैं अपना फोटो काट के बताता हूँ कि कितना कितना सेकंड पर रखा है मैं अपना फोटो, नहीं तो वीडियो लॉन्ग बन जाएगा दोस्तों। तो चलिए मैं अपना वीडियो काटता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने अपना वीडियो काट लिया है। यहाँ से कितना कितना सेकेंड आप लोग देख सकते हैं। और देखने के बाद चलिए मैं आपको बता देता हूँ कितना कितना सेकंड रखना। फर्स्ट फोटो को रखना आपको 0.45 सेकंड। सेकंड फोटो को रखना है आपको 0.65 सेकंड। थर्ड फोटो को रखना है आपको 0.70 सेकंड। चौथे फोटो को रखना है आपको 0.70 सेकंड। पांचवें फोटो को रखना है 0.90 सेकंड। छठवें फोटो को रखना है 1.05 सेकंड। और सातवें फोटो को रखना है 1.15 सेकेंड। और आठवें फोटो को रखना है 1.60 सेकेंड। तो इतना इतना आप लोग फोटो रख लीजिएगा। यहाँ पर आपको नीचे में इफेक्ट का ऑप्शन मिल जाएगा, इफेक्ट पर चले जाइएगा। इफेक्ट में आने के बाद आपको यहाँ से लेना है जीटल ये वाला आपको ले लेना है। जीटल इसको ले लेना है। इसमें भी जीटल ही लगाना है, इसमें भी जीटल ही लगाना है, इसमें भी जीटल लगाना है, और इसमें भी जीटल ही लगाना है दोस्तों। जीटल लगाना है। और यहाँ इसमें अब लगाना है जूम इन। इफेक्ट में आने के बाद यहाँ से जूम इन आपको ऑप्शन में मिल जाएगा। यहाँ से जूम इन, अब सब में जूम इन डाल दीजिएगा। इसमें भी जूम इन डाल दीजिएगा। अब सब में जूम इन डाल दीजिएगा अपना। जूम इन तो दोस्तों मैं अपना इफेक्ट लगाने के बाद मैं आपको वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ मेरा वीडियो बना कैसा है। तो चलिए मैं अपना वीडियो प्ले करता हूँ। तो आप लोगों ने देखा मेरा वीडियो ऐसा बनकर तैयार हो गया है। तो मैं आपको यहाँ से सेव करके दिखाता हूँ। यहाँ पर एक्सपर्ट पर क्लिक कर दीजिएगा तो आपका वीडियो सेव हो जाएगा। आई होप कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट करना ना भूलिएगा दोस्तों। तो मेरा वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद।